ये जगह पुरानी है लेकिन रात गुजारी जा सकती है। इस जगह पे कैंप लगा लेता हूं, क्या कहती हो तुम? सुबह से कुछ नहीं खाया, फाइनली अब कुछ खाने को मिलेगा। कॉफी के बाद आराम कर लेता हूं, कल मिलती हैं दोस्तों। कॉफी के बाद आराम कर लेता हूं,